नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे YouTube चैनल में स्वागत है। दोस्तों, मैं हूं संतोष कुमार और आज बात करें दोस्तों सेप्टेन पेडियाट्रिक सस्पेंशन के बारे में। दोस्तों, यह बच्चे के लिए एक सस्पेंशन है। दूसरे भाषा में दोस्तों उसको सिरप बोल सकते हैं। दोस्तों, आज बताएंगे दोस्तों सेप्टेन पेडियाट्रिक सस्पेंशन का उपयोग किस बीमारी में किया जाता है और दोस्तों सेप्टेन पेडियाट्रिक सस्पेंशन का डोज क्या है, प्राइस क्या है और दोस्तों इसके साइड इफेक्ट क्या है, आपको सारी जानकारी दोस्तों इसी वीडियो में बताएंगे। तो चलिए दोस्तों, सेप्टेन पेडियाट्रिक सस्पेंशन का फुल रिव्यू करने से पहले अगर आप मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसे ही स्वास्थ्य संबंधी जानकारी आप सबसे पहले देख सके। तो चलिए शुरू करते हैं सेप्टेन पेडियाट्रिक सस्पेंशन का दोस्तों फुल रिव्यू। दोस्तों, सेप्टेन पेडियाट्रिक सस्पेंशन कोई कंपनी की एक बेस्ट प्रोडक्ट है और कुछ दिन पहले दोस्तों सेप्टेन सिरप को GSK कंपनी बनाती थी, लेकिन अब कोई कंपनी बनाती है। दोस्तों, सेप्टेन सिरप की अगर कीमत की बात करें तो इस सिरप की कीमत है 17 रुपये 92 पैसा, जो आपको अमूमन किसी भी मेडिकल में आसानी से मिल जाएगी। दोस्तों, यह 50 ml के प्लास्टिक बोतल में आती है और यह आपको किसी भी मेडिकल में, छोटे से बड़े मेडिकल में आसानी से मिल जाएगी। तो चलिए दोस्तों, अब बात कर रहे हैं सेप्टेन सस्पेंशन का उपयोग दोस्तों किस बीमारी में किया जाता है। दोस्तों, यह बच्चे के लिए काफ़ी फायदेमंद सिरप है। अगर इस सेप्टेन सिरप की कॉम की बात करें तो यह सिरप बैक्टीरियल इन्फेक्शन में दिया जाता है। इसके साथ ही दोस्तों सेप्टेन सिरप का उपयोग स्किन इन्फेक्शन जैसे कि शरीर पे घाव, घोष, फोड़ा, फुंसी या दोस्तों जला कटा है तो उस स्थिति में भी दोस्तों इस सिरप का उपयोग काफ़ी किया जाता है। इसके साथ ही दोस्तों सेप्टेन पेडियाट्रिक सस्पेंशन का उपयोग मूत्र मार्ग में इन्फेक्शन अगर हो, यानी पेशाब संबंधी बीमारी जैसे कि पेशाब करने में दिक्कत हो या पेशाब पथ अगर में सूजन हो तो दोस्तों उस स्थिति में भी सेप्टेन पेडियाट्रिक सस्पेंशन का उपयोग काफ़ी ज़्यादा किया जाता है और रिजल्ट दोस्तों इसका एक्सलेंट उस स्थिति में देखी जाती है। इसके साथ ही दोस्तों सेप्टेन पेडियाट्रिक सस्पेंशन का उपयोग श्वसन मार्ग के जीवाणु इन्फेक्शन जैसे कि सांस लेने में दिक्कत या सर्दी खांसी, सबसे ज़्यादा दोस्तों सेप्टेन सिरप का उपयोग सर्दी खांसी या दोस्तों अगर आपके बच्चे को फोड़ा फुंसी है या घाव घोष है तो उस स्थिति में दोस्तों इस सिरप का उपयोग काफ़ी किया जाता है। इसके साथ ही दोस्तों पेडियाट्रिक सस्पेंशन की बात करें तो मलेरिया के रोग में भी दोस्तों इस सिरप का उपयोग किया जाता है, यानी बुखार टूट टूट के आता है तो उस स्थिति में भी डॉक्टर दोस्तों सेप्टेन पेडियाट्रिक सस्पेंशन की सलाह देती है। दोस्तों, सेप्टेन सिरप पेडियाट्रिक सस्पेंशन में अगर कंपोजिशन की बात करें तो इस सिरप में कंपोजिशन है ट्रिमोथाप्रीम 40 mg और सल्फा मेथाक्साजोल 200 mg। दोस्तों, इस दोनों कंपोजिशन की कॉम क्या है हम अपने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे चुके हैं, आप वहां भी देख सकते हैं। दोस्तों, सेप्टेन सिरप की डोज की बात करें तो यह दोस्तों 2 साल से ऊपर के बच्चे को आप आसानी से दे सकते हैं। 2 साल से ऊपर के बच्चे हैं दोस्तों उसको 5 ml सुबह से शाम दे सकते हैं। दोस्तों, सेप्टेन सिरप शेड्यूल एस ड्रग्स में आती है और यह बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के बगैर दोस्तों इस सिरप को नहीं खरीदें। तो चलिए दोस्तों अब बात करते हैं सेप्टेन पेडियाट्रिक सस्पेंशन के साइड इफेक्ट की। दोस्तों, सेप्टेन पेडियाट्रिक सस्पेंशन की अगर साइड इफेक्ट की बात करें तो मतली या उल्टी, शरीर पर लाल चकत्ते, भूख में कमी दोस्तों इस सिरप की साइड इफेक्ट है। अगर ऐसा होता है तो अपने नज़दीकी डॉक्टर से दोस्तों संपर्क करें। दोस्तों, मैं भी अपने पेशेंटों पे दोस्तों सेप्टेन पेडियाट्रिक सस्पेंशन का उपयोग काफ़ी करता हूँ और रिजल्ट दोस्तों एक्सलेंट देखने को मिलती है। सबसे ज़्यादा दोस्तों सेप्टेन पेडियाट्रिक सस्पेंशन का उपयोग सर्दी, खांसी या छोटे मोटे घाव घोष दोस्तों उस स्थिति में सेप्टेन पेडियाट्रिक सस्पेंशन का उपयोग काफ़ी किया जाता है। तो चलिए दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही। अगर अभी तक आप मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ दोस्तों सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए।